हाय अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे और आप लोग अपने घरों में स्टे कर रहे होंगे। बी सेफ प्लीज़ गाइस, अपने घरों में रहें, मास्क पहने, फ़न करें, पार्टीज़ करें, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ करें और प्लीज़ जस्ट बी सेफ इन योर होम। ओके गाइस, आज की वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ हाउ टू मेक अ केक एट होम। गाइस, हम लोग अभी केक बनाने जा रहे हैं। सबसे पहले मैंने लिया 1 कप मैदा, 1 कप चीनी, क्योंकि हम लोग थोड़ी सी चीनी ज़्यादा यूज़ करते हैं तो उस हिसाब से मैंने 1 कप चीनी ली है। 6 to 7 स्पून मैंने ऑयल ले लिया। सिंपली जो घर में हम लोग ऑयल यूज़ करते हैं वो वाला ऑयल है। और यहाँ पे मैंने 1/2 कप दूध ले लिया है और ये 1/2 कप गर्म पानी किया है। माइक्रोवेव में मैंने किया, आप लोग वैसे भी कर सकते हैं। अच्छा, साथ में मेरे पास एक्चुअली हुआ क्या है कि मेरे पास नहीं थी, कोको पाउडर नहीं था, मुझे मिला नहीं है, तो उसके लिए मैंने ये वाले जो चॉकलेट बिस्किट्स हैं उसका वो मैंने यूज़ कर रही हूँ। और साथ में मैं ये यूज़ कर रही हूँ सुपर बिस्किट। सुपर बिस्किट जो है इसको बेसिकली मैं यूज़ कर रही हूँ अंडे के टेस्ट के लिए। 5 to 6 बिस्किट मैंने लिए हैं और 1/2 स्पून हम लोग ले रहे हैं बेकिंग सोडा। अब हम सारी चीज़ों को इसके अंदर डालेंगे और हम लोग उनको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेंगे।